السلام عليكم، بتشوفوا بعض على الإيميل؟ Okay, great. Welcome back after your midterm week. I hope you did good in your midterms. I will definitely review your scripts and will see के उसमें क्या-क्या improvement further recommend की जा सकती हैं. So we will continue from where we stopped before your midterm week. हमने IT का chapter discuss करना शुरू किया हुआ था. हम इंशाल्लाह IT को ही पहले conclude करेंगे, so that we can then move ahead. We concluded the topic up till the networks, LAN and WAN तक हमने इसको conclude किया था. तो आज हम इंशाल्लाह information technology और information systems को differentiate करेंगे पहले, and then we are going to talk about the systems, system theory पे बात करेंगे. सिस्टम्स क्या होते हैं, कैसे बनाए जाते हैं, सिस्टम्स की हायरार्की क्या होती है, फिर सिस्टम की टाइप्स हैं, देयर आर ओपन सिस्टम्स, देयर आर क्लोज सिस्टम्स, फिर इंफॉर्मेशन सिस्टम्स के, फिर आगे ओपन सिस्टम्स जो होते हैं उनके अंदर डिफरेंट अडैप्टेबिलिटी के लेवल्स होते हैं. वो तीन लेवल्स हम डिस्कस करेंगे, लेवल्स ऑफ अडैप्टेबिलिटी, एंड देन वी विल बी टॉकिंग अबाउट द कंट्रोल सिस्टम्स, हाउ information systems are controlled. So mainly aaj hum systems ke upar debate karenge aur afterwards hum in types of information pe bhi thodi si discussion karenge. So these are some of the important topics to be discussed for today. Hold on for a few more minutes, let others come and then we will start. जी शेरोज, विल स्टार्ट इन अ फ्यू मिनट्स, एक दो मिनट में स्टार्ट करते हैं. ओके जी, लेट्स गेट स्टार्टेड. आईटी और आईएस बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है ये. इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और इंफॉर्मेशन सिस्टम का डिफरेंस क्या होता है और बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस कैसे इसको यूज करती हैं फॉर द बेस्ट पॉसिबल डिसीजन मेकिंग प्रोसेस. देखिए, आईटी जो है इसका कॉन्सेप्ट थोड़ा सा नैरो है. आईटी इज मेनली कंसर्न्ड विद द इक्विपमेंट, द हार्डवेयर पार्ट. आईटी का जो मेन कंसर्न है वो हार्डवेयर है. मतलब अगर हम इसका एक बेसिक डिफरेंस चेक करें, अगर एक टेबल में हम इसके डिफरेंसेस को ड्रॉ करें, सो लेट्स से हियर वी हैव
وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. یہاں پہ ہم رکھتے ہیں فار ایگزامپل انفارمیشن ٹیکنالوجی, اور یہاں پہ ہیں انفارمیشن سسٹمز. ٹھیک ہے, یہ ڈفرینس سمجھنا بڑا امپورٹنٹ ہے. آئی ٹی کے اندر اٹ از ہارڈ ویئر ڈومیننس. آئی ٹی میں ڈومیننس جو ہے وہ ہارڈ ویئر کی ہوتی ہے. پر مینلی کنسرنڈ اباؤٹ دا کمپیوٹرز اینڈ دا اکوپمنٹ, اس کے تھرو ہم ڈیٹا کو یو نو ایکسیس کرتے ہیں, ریٹریو کرتے ہیں, پروسیس کرتے ہیں, اسٹور کرتے ہیں. جبکہ انفارمیشن سسٹمز میں سافٹ ویئر جو ہیں دے آر ڈومیننٹ, سافٹ ویئر ڈومیننس ہوتی ہے. ٹھیک, آپ لوگ سافٹ ویئر یوز کرتے ہیں تاکہ وہ انفارمیشن کو پروسیس کر سکیں. آئی ٹی میں ڈیٹا از دا کی کنسرن. جسٹ اسپیئر می اے مومنٹ. اوکے جی, اب آ رہی ہے جی آواز؟ کین یو ہیئر ناؤ؟ اوکے جی. دا فرسٹ تھنگ از کہ انفارمیشن ٹیکنالوجی کے اندر جو ڈومیننس ہے وہ ہارڈ ویئر کی ہوتی ہے, انفارمیشن سسٹم کے اندر ڈومیننس سافٹ ویئر کی ہوتی ہے. انفارمیشن ٹیکنالوجی میں ڈیٹا از دا کی کنسرن. آپ کا مقصد جو ہے وہ ڈیٹا کو ایکسیس کرنا, اسٹور کرنا, مینیپولیٹ کرنا, ریٹریو کرنا ہوتا ہے. جبکہ انفارمیشن سسٹم کے اندر انفارمیشن از دا مین کنسرن. انفارمیشن جو ہے اٹ از دا کی کنسرن. آپ کا جو کی کنسرن ہے وہ انفارمیشن ہوتی ہے. آئی ٹی کے اندر دیر از نو ڈیسیژن میکنگ. آئی ٹی میں کیونکہ صرف ہم ہارڈ ویئر یوز کر رہے ہیں جو کہ ڈیسیژن میکنگ نہیں کرتے. انفارمیشن سسٹمز جو ہیں دے لیڈز ٹو افیکٹو ڈیسیژن میکنگ. انفارمیشن سسٹمز جو ہیں وہ لیڈ کرتے ہیں ڈیسیژن میکنگ کو. تو یہ دو بڑے بیسک, تین بڑے بنیادی سے ڈفرینسز ہیں, اور یہ ڈفرینسز آپ کو اپنی بک کے اندر بھی مل جائیں گے. سو انفارمیشن ٹیکنالوجی جو ہے اٹ ڈسکرائب دا اپلیکیشن آف کمپیوٹرز اینڈ ٹیلی کمیونیکیشن اکوپمنٹس, جس کے یہ چار مین پرپزز ہیں, اسٹور, ریٹریو, ٹرانسمٹ اینڈ مینیپولیٹ دا ڈیٹا. تو دس ٹرم از ٹپیکلی ایسوسیٹڈ ود دا کمپیوٹرز. ہاویور اگر آپ انفارمیشن ٹیکنالوجی کو فلی اپنا ڈسکس کریں, فلو کیٹ دا انفارمیشن ٹیکنالوجی ان اٹس فل اسٹرینتھ, تو اس کے اندر پھر آپ کو جو دوسری ٹیکنالوجی ہے وہ بھی آئی ٹی کا حصہ ملتی ہے. جیسے آپ کے ٹیلی ویژنز ہیں, ریڈیو ہیں, آپ کے ٹیلی فونز ہیں. ٹھیک ہے نا؟ سو دس از دا کی ڈفرینس بٹوین آئی ٹی آئی ایس. کہ آئی ٹی کے اندر آپ کا پرائم کنسرن اکوپمنٹ ہے. اکوپمنٹ کے تھرو آپ ڈیٹا کو اسٹور کرتے ہیں, ٹرانسمٹ کرتے ہیں, ریٹریو کرتے ہیں, مینیپولیٹ کرتے ہیں. جیسے آپ جب جاتے ہیں کسی بھی گروسری شاپ کے اوپر, جب آپ لیٹس سے ہائپر سے آ رہی ہے, الفتح گئے ہیں آپ, وہاں جا کے آپ نے ٹرالی بھر کے سامان لے لیا, اب آپ پوائنٹ آف سیل پہ آ گئے ہیں, تو اب وہ بندہ وہاں کیا کر رہا ہے؟ کھڑا ہوا وہ آپ کے جو پروڈکٹس جو آپ نے پرچیز کیے ہیں ان کو بار کوڈ سے اسکین کر رہا ہے. تو وہ آئی ٹی ہے, دیٹ از ویئر آئی ٹی از بینگ یوزڈ. اب اس کی وجہ سے وہ ڈیٹا جو جنریٹ ہو رہا ہے وہ ڈیٹا سیو ہو رہا ہے کمپیوٹر میں کسی نہ کسی فائل کے اندر. پھر ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے جتنی سیلس پورے دن کی ہوئی ہوتی ہیں, اس کا جو بھی ڈیٹا جنریٹ ہوا ہے اس کو وہ پھر پروسیس کرتے ہیں, کسی نہ کسی سافٹ ویئر سے گزارتے ہیں, یہ چیک کرنے کے لیے کہ آج کسٹمر نے کیا چیز زیادہ پرچیز کی. کسٹمر کا بائنگ ٹرینڈ میئر ہو جاتا ہے. اس سے آپ انوینٹری مینجمنٹ کر سکتے ہیں. تو یہ ساری کی ساری چیزیں پھر انفارمیشن سسٹم میں آ جاتی ہیں. تو دیٹ از دا کی ڈفرینس. اوکے, انفارمیشن سسٹم ڈسکرائب کمپلیمنٹری. کمپلیمنٹری سے مراد یہ ہے کہ سافٹ ویئر اینڈ ہارڈ ویئر جو لوگ یوز کرتے ہیں, آبویسلی, سو دیٹ دے کین کلیکٹ, فلٹر, پروسیس, کریٹ اینڈ ڈسٹریبیوٹ انفارمیشن. دس از دا کی ڈفرینس. یہاں پہ ہم نے بات کی ہے ڈیٹا کی, یہاں پہ ہم بات کر رہے ہیں انفارمیشن کی.
तो विद इन ऑर्गेनाइजेशन इंफॉर्मेशन सिस्टम है ये आपकी डिसीजन मेकिंग को सपोर्ट करते हैं. इंफॉर्मेशन सिस्टम जो है इसका कॉन्सेप्ट थोड़ा सा ब्रॉडर है आईटी के निस्बत. दिस टर्म इज अ बिट ब्रॉडर देन आईटी, क्योंकि इंफॉर्मेशन सिस्टम्स के अंदर आईटी बाय डिफॉल्ट इस्तेमाल हो रही होती है. जब तक आपका हार्डवेयर नहीं होगा, जब तक आप डेटा क्रिएट नहीं कराएंगे, हाउ वुड यू बी एबल टू यूज अ सॉफ्टवेयर. आपने वर्ड यूज करना है तो वर्ड यूज करने के लिए लैपटॉप तो होना चाहिए ना आपके पास. तो जब तक हार्डवेयर नहीं है, सॉफ्टवेयर कैसे यूज करेंगे, नहीं कर सकते ना. विदाउट अ हार्डवेयर यू कैन नॉट यूज अ सॉफ्टवेयर. ठीक है, जब तक बार कोड स्कैनर नहीं है, जब तक डेटा जनरेट नहीं कर रहे आप सेल्स का, आप कैसे ये पता लगाएंगे, सॉफ्टवेयर कैसे यूज करेंगे ये पता लगाने के लिए कि आपकी सेल्स का ट्रेंड क्या है या कस्टमर क्या चीज ज्यादा परचेज कर रहा है, क्या चीज कम परचेज कर रहा है. गेटिंग द पॉइंट? तो इंफॉर्मेशन सिस्टम्स जो हैं दे आर ब्रॉडर देन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बिकॉज दे डिस्कस. यार इंफॉर्मेशन सिस्टम ये जैसे एम एस एक्सेल है, एम एस एक्सेल इज अ गुड एग्जाम्पल ऑफ इंफॉर्मेशन सिस्टम. ठीक है, आपका जो माइक्रोसॉफ्ट, इसी तरह और बहुत सारे सिस्टम हैं. ये आगे जाके हम ये बहुत सारे सिस्टम डिस्कस करेंगे. शो यू अ लिस्ट, ये देखें, ये सारे इंफॉर्मेशन सिस्टम हैं. देखें आईटी बेस्ड इंफॉर्मेशन सिस्टम्स, टीपीएस, एमआईएस, डीएसएस, ईआईएस, ये हमें सारे पढ़ने. ठीक है, तो इंफॉर्मेशन सिस्टम जो है बेसिकली ये हार्डवेयर के थ्रू सॉफ्टवेयर को यूज करके बिजनेस के अंदर इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग में हेल्प करता है. दिस इज अ वेरी इंटरेस्टिंग हायरार्की. ये एक बड़ी इंटरेस्टिंग सी हायरार्की है. एट द ब्रॉडेस्ट लेवल हमारे पास सिस्टम होता है. सिस्टम कहते हैं सेट ऑफ इंटरेक्टिंग कॉम्पोनेंट्स को जो इकट्ठे ऑपरेट करते हैं ताकि कोई ना कोई कलेक्टिव पर्पज सर्व हो सके. जैसे फॉर एग्जाम्पल सोलर सिस्टम है, ठीक है, इसमें प्लैनेट्स हैं, इसमें आपके पास सूरज है, इसके अंदर ऑर्बिट्स हैं, डिफरेंट कॉम्पोनेंट्स ऑपरेट कर रहे हैं और इसका एक पर्पज है. वो पर्पज क्या, निजामे कायनात जो है वो स्टेबलाइज है, जो भी है. इसी तरह सो मेनी सिस्टम्स आर देयर. आपकी अपनी बॉडी में देख लें बेशुमार सिस्टम है, नर्वस सिस्टम है, रेस्पिरेटरी सिस्टम है. हर सिस्टम का एक पर्पज होता है, एक गोल होता है. इसी तरह वन काइंड ऑफ सिस्टम आर बिजनेस सिस्टम्स. बिजनेस सिस्टम्स भी एक किस्म है सिस्टम की. बिजनेस सिस्टम में क्या आते हैं, लोग आते हैं, मशीन मेथड्स हैं जो आप ऑर्गेनाइज करते हैं ताकि आप स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स को, स्पेसिफिक फंक्शंस को परफॉर्म कर सकें. जैसे हमने पढ़ा था थर्ड चैप्टर में बिजनेस के डिफरेंट फंक्शंस होते हैं ना, मार्केटिंग, प्रोडक्शन, एचआर, फाइनेंस. सो ऑल ऑफ दीज आर द कंपोनेंट्स ऑफ बिजनेस सिस्टम. इसी तरह प्रोडक्शन सिस्टम है बिजनेस के अंदर जहाँ पे प्रोडक्शन होती है, एचआर सिस्टम है जहाँ पे ह्यूमन रिसोर्स की एक्टिविटीज को मैनेज किया जाता है, परचेजिंग का अलग सिस्टम है. इसी तरह इंफॉर्मेशन सिस्टम्स भी होते हैं बिजनेस के अंदर. तो आप ये देखें दिस इज अ हायरार्की, लाइक द ये अम्ब्रेला ब्रॉडेस्ट जो है वो सिस्टम्स की है. इसके अंदर एक छोटी अम्ब्रेला बिजनेस सिस्टम्स की है, इसके अंदर एक छोटी अम्ब्रेला इंफॉर्मेशन सिस्टम्स की है, देन वी हैव आईटी. तो ये हम बेसिकली फनलिंग कर रहे हैं. इसे फनलिंग कहते हैं, फनल अप्रोच. आपने फनलिंग कर ली, दिस इज हाउ यू फनल इट डाउन एंड यू अराइव ऑन अ सर्टेन लेवल ऑफ कॉन्सेप्ट व्हिच इज आईटी और आईएस का जो बेसिक कॉन्सेप्ट है. इंफॉर्मेशन सिस्टम्स जो है जो सारे प्रोसीजर और वो सिस्टम्स हैं जो कि आप यूज करते हैं इंफॉर्मेशन को स्टोर करने में, प्रोड्यूस करने में, डिस्ट्रीब्यूट करने में. इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जब हमने ऊपर बात की, बात इक्विपमेंट की होती है, वो तमाम इक्विपमेंट जो आप हेल्प करते हैं, जो आप यूज करते हैं, सो दैट यू कैन कैप्चर, स्टोर, ट्रांसमिट एंड प्रेजेंट नॉट डेटा. दिस इज इंफॉर्मेशन नहीं है, यहाँ पे डेटा आ जाएगा. डेटा इज अ बेटर वर्ड. आईटी डील्स विद डेटा, आईएस डील्स विद इंफॉर्मेशन. आईटी का जो मेन कंसर्न है वो डेटा होता है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का जो मेन कंसर्न है वो आईटी का मेन कंसर्न डेटा होता है, इंफॉर्मेशन सिस्टम का मेन कंसर्न इंफॉर्मेशन होती है. एंड देन एट द लास्ट वी हैव इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट. इसमें इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के कंट्रोल्स आ जाते हैं, उसकी एनवायरनमेंट आ जाती है. मतलब इस पर हम कोई बहुत ज़्यादा डेलिब्रेट नहीं करेंगे. हमारा जो मेन कंसर्न है वो आईएएस है मेनली इस वक्त, और हमने सिस्टम थ्योरी को डिस्कस करना है. तो अभी हमने ये दो चीज़ें डिस्कस करनी है. वी हैव टू टॉक अबाउट आईएएस एंड आईटी एंड वी हैव टू टॉक अबाउट सिस्टम थ्योरी. इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट में आपकी एनवायरनमेंट, आपके कंट्रोल मैकेनिज्म्स, कंट्रोल्स की प्लानिंग, वो तमाम चीज़ें आपकी इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट में आ जाती है. ओके, सिस्टम थ्योरी, लेट्स टॉक अबाउट व्हाट इज सिस्टम, व्हाट आर एलिमेंट्स ऑफ सिस्टम, व्हाट आर टाइप्स ऑफ सिस्टम. इस पे पेपर में क्वेश्चन आ चुका है. सिस्टम के छह एलिमेंट्स होते हैं. एवरी सिस्टम हैज अ गोल टू मीट. जैसे अभी हमने पर्पज की बात की है, हर सिस्टम का एक पर्पज होता है जो उसने अचीव करना होता है. हर सिस्टम के कुछ इनपुट्स होते हैं, उसके अंदर प्रोसेसिंग होती है, उसके कुछ आउटपुट्स होते हैं. हर सिस्टम की एक एनवायरनमेंट होती है जिसमें वो ऑपरेट करता है.
No system operates outside or without an environment. हाँ वो अपनी एनवायरनमेंट से इंटरेक्ट कैसे करते हैं दैट्स अ सेपरेट स्टोरी. जैसे ओपन सिस्टम जो हैं वो डायरेक्टली इंटरेक्ट करते हैं एनवायरनमेंट के साथ, जबकि जो क्लोज सिस्टम हैं वो इंटरेक्ट नहीं करते एनवायरनमेंट के साथ. एंड देन देयर इज अ बाउंड्री. हर सिस्टम की एक बाउंड्री होती है जो कि डिफाइन करती है उस सिस्टम को, डिफरेंशिएट करती है उसे उसकी एनवायरनमेंट के साथ, लिमिट करती है सिस्टम को फ्रॉम द एनवायरनमेंट. सो देयर आर सिक्स एलिमेंट्स ऑफ सिस्टम. हर सिस्टम के छह एलिमेंट्स होते हैं. सिस्टम मेनली तीन किस्म के होते हैं. आपकी बुक दो दो सिस्टम को डिस्कस कर रही है. ओपन सिस्टम्स होते हैं, क्लोज सिस्टम्स होते हैं और सेमी क्लोज सिस्टम्स भी होते हैं. योर बुक इज टॉकिंग अबाउट ओपन एंड क्लोज सिस्टम्स. क्लोज सिस्टम वो सिस्टम्स हैं जो अपनी एनवायरनमेंट से कतई इंटरेक्ट नहीं करते. दीज सिस्टम्स डू नॉट इंटरेक्ट विद द एनवायरनमेंट. दीज सिस्टम्स डू नॉट इंटरेक्ट विद द एनवायरनमेंट, इन्हें हम क्लोज सिस्टम्स कहते हैं. क्लोज सिस्टम की बेस्ट एग्जांपल आपको मिलती है साइंटिफिक लेबोरेटरीज के अंदर. बिजनेस वर्ल्ड में क्लोज सिस्टम की एग्जांपल बड़ी रेयर हैं, क्योंकि बिजनेसेस सारे के सारे इंटरेक्ट करते हैं अपनी एनवायरनमेंट से. जैसे साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट, साइंटिफिक लेबोरेटरीज होती हैं, फॉर एग्जांपल स्पेस स्टेशन हैं. अब नासा जब स्पेस स्टेशन भेजता है तो वहाँ पर वो एक सर्टन एनवायरनमेंट क्रिएट करता है जहाँ पर लोग सर्वाइव कर सकें. वहाँ का टेम्परेचर, वहाँ की एनवायरनमेंट, वहाँ का आर्टिफिशियल ग्रेविटी क्रिएट करता है. सो दैट इज एन एग्जांपल ऑफ अ क्लोज सिस्टम. आपके स्पेस स्टेशन क्लोज सिस्टम की एग्जांपल हैं. आपके जो क्या उसे कहते हैं साइंटिफिक लेबोरेटरीज हैं, ये एग्जांपल्स हैं क्लोज सिस्टम. देन वी हैव ओपन सिस्टम्स. ओपन सिस्टम जो हैं दीज आर द सिस्टम विच डायरेक्टली इंटरेक्ट विद देयर एनवायरनमेंट. दे टेक इंफॉर्मेशन फ्रॉम द एनवायरनमेंट, दे गिव आउटपुट टू द एनवायरनमेंट. All businesses, social and information systems are open systems. सारे के सारे businesses, सारे information systems हैं ये open systems हैं, क्योंकि ये environment से input लेते हैं, उसे process करके environment को ही output देते हैं. तो ये सारे के सारे open systems कहलाते हैं. Open systems जो होते हैं उनकी भी एक degree of adaptability होती है. But not every system is same in adapting with the environment in a uniform way. कुछ सिस्टम्स जो हैं वो बड़े क्विकली अडेप्ट कर जाते हैं, कुछ सिस्टम्स जो हैं वो बड़े लीस्ट अडेप्टिव होते हैं. यानी ये सेम कॉन्सेप्ट है चेंज मैनेजमेंट का. जब एनवायरनमेंट में कोई चेंज आएगा तो कुछ सिस्टम्स जो हैं उस चेंज को रेजिस्ट करेंगे, जैसे ब्यूरोक्रेसी पढ़ी थी हमने इफ यू रिमेंबर थर्ड चैप्टर, और कुछ सिस्टम्स जो हैं वो जैसे ही एनवायरनमेंट में चेंज आएगा वो फौरन अपने आप को अडेप्ट कर लेंगे, फौरन अपने आप को चेंज कर लेंगे. इसी इसे कहते हैं सिस्टम अडेप्टेबिलिटी. दिस इज नोन एज सिस्टम अडेप्टेशन. अडेप्ट करने का मतलब ये होता है कि एक सिस्टम जो है वो किस तरह अपने आप को ढाल लेता है, मोल्ड कर लेता है एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंगली. हाउ अ सिस्टम कैन मोल्ड इटसेल्फ एज पर द एनवायरनमेंट, इसे कहते हैं सिस्टम अडेप्टेशन. ओपन सिस्टम्स जो हैं ये अडेप्ट करते हैं एनवायरनमेंट के साथ विद वेरिंग डिग्री ऑफ एक्सट्रीमिटी. वेरिंग डिग्री ऑफ एक्सट्रीमिटी के ऊपर अडेप्ट करते हैं. तीन किस्म की अडेप्टेबिलिटीज होती हैं. एक हम एक स्केल ड्रॉ करते हैं, बेसिकली वी ड्रॉ अ स्केल, और उस स्केल के ऊपर एक तरफ लीस्ट अडेप्टेबिलिटी होती है और एक तरफ मोस्ट अडेप्टेबिलिटी होती है. फॉर एग्जांपल इफ वी ड्रॉ अ स्केल, स्केल के ऊपर और एट वन पॉइंट देयर विल बी यहां पे लीस्ट अडेप्टेबिलिटी है and this is where system are very adaptable, most adaptability. Least adaptable systems जो होते हैं इन्हें हम deterministic systems कहते हैं. They are known as deterministic systems. फिर कुछ systems जो हैं वो comparatively बेहतर adapt होते हैं, इन्हें हम कहते हैं probabilistic systems. And then we have self-organizing systems. हम साइबरनेटिक सिस्टम्स भी कहते हैं. सो दीज सिस्टम्स आर लीस्ट अडेप्टेबल, दीज सिस्टम्स आर समहाउ अडेप्टेबल एंड दीज सिस्टम्स आर हाईली अडेप्टेबल. दीज सिस्टम्स कैन वेरी इजीली कंप्यूटराइज्ड, इनको आप कंप्यूटराइज्ड कर सकते हैं इन, क्योंकि इसके अंदर आप फोरकास्टिंग बड़ी आसानी से कर सकते हैं कि सिस्टम का बिहेवियर क्या होगा, सिस्टम क्या आउटपुट देगा. इन सिस्टम्स को भी हम कुछ हद तक कंप्यूटराइज कर सकते हैं,
दीज सिस्टम्स कैन नेवर बी कंप्यूटराइज्ड, इनको आप नहीं कर सकते कंप्यूटराइज्ड। अब हम इसके एग्जांपल्स देखते हैं। तो पहले है डिटर्मिनिस्टिक सिस्टम। डिटर्मिनिस्टिक सिस्टम्स जो होते हैं, लाइक जैसे इसकी बेस्ट एग्जांपल है मशीन्स, आपका कंप्यूटर जो है, आपका जो कंप्यूटर है ये डिटर्मिनिस्टिक सिस्टम है। आप जब कंप्यूटर पे पावर का बटन दबाते हैं तो उसके अंदर प्री डिटर्मिंड प्रोसीजर मौजूद है कि जैसे ही पावर प्रेस होनी है, सर्किट बिजली का कंप्लीट होना है, तो कंप्यूटर ने बूट कर जाना है, स्टार्ट हो जाना। कभी ऐसा हुआ है आज तक कि आपने कंप्यूटर का पावर का बटन दबाया हो और कंप्यूटर ने आपके मतलब टेबल से उठ के कमरे से बाहर दौड़ लगा दी हो? इट इट विल नेवर डू दैट ना, क्योंकि उसका बिहेवियर जो है वो बड़ा फोरकास्टेड है, उसके अंदर प्री डिटर्मिंड रूल इस्तेमाल होते हैं। द ऑपरेशंस आर हाईली प्रिडिक्टेड एंड सो फोर्थ, इट गिव्स प्रिडिक्टेबल आउटपुट्स। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपका एसी है, अब एसी जो है दैट इज अ डिटर्मिनिस्टिक सिस्टम। एसी एक ओपन सिस्टम की तरह काम करता है, इंटरेक्ट करता है एनवायरनमेंट के साथ, एनवायरनमेंट के टेम्परेचर के मुताबिक अपने थर्मोस्टेट को और अपने कंप्रेसर को और अपनी जो भी फैन की स्पीड को एडजस्ट करता है। तो ये सारे ओपन सिस्टम्स ही होते हैं, आपकी मशीन्स भी ओपन सिस्टम्स होते हैं, आपकी गाड़ी भी ओपन सिस्टम है, ठीक है। लेकिन ओपन सिस्टम के अंदर जो इनकी डिग्री ऑफ अडेप्टेबिलिटी है वो बड़ी लीस्ट होती है, क्योंकि बड़े प्रिसाइजली डिफाइंड सिस्टम होते हैं। बिजनेस में अगर आपने इसकी एग्जाम्पल ढूंढनी है तो बिजनेस के अंदर बेस्ट एग्जाम्पल मिलेगी डिटर्मिनिस्टिक सिस्टम की ब्यूरोक्रेसीज। ब्यूरोक्रेसीज आर द बेस्ट एग्जाम्पल ऑफ, ब्यूरोक्रेसीज जो हैं दे आर द बेस्ट एग्जाम्पल ऑफ डिटर्मिनिस्टिक सिस्टम। ब्यूरोक्रेसीज जो हैं दे आर द बेस्ट एग्जाम्पल ऑफ डिटर्मिनिस्टिक सिस्टम, ठीक है। हमने पढ़ा था थर्ड चैप्टर में कि ब्यूरोक्रेसीज के अंदर डिफाइंड होती है हर चीज, ठीक। तो रूल बुक होती है, देयर इज अ रूल बुक। ब्यूरोक्रेसीज में वी डिस्कस्ड के स्टैंडर्ड्स होते हैं, रूल बुक होती है। सो डिटर्मिनिस्टिक सिस्टम्स आर द सिस्टम्स जिसके अंदर इनपुट भी प्री डिफाइंड है, इसकी आउटपुट भी प्री डिफाइंड है, और ये सिस्टम प्रिडिक्टेड ऑपरेशंस को एग्जीक्यूट करके वो आउटपुट देते हैं जो पहले ही आपने डिफाइन की होती है। इसके बरक्स हमारे पास है प्रोबेबिलिस्टिक सिस्टम, वर्ड निकला प्रोबेबिलिटी से। दीज आर द सिस्टम्स जिसमें हम एक प्रोबेबिलिटी असाइन करते हैं फ्यूचर इवेंट्स को। वी कैन नॉट बी 100% श्योर, जैसे हाइपरस्टार कभी भी 100% श्योर नहीं हो सकता कि आज कितने रुपीस की सेल करेगा। हाँ, फोरकास्ट जरूर कर सकते हैं प्रीवियस डेटा यूज करते हुए, दे कैन मेक अ फोरकास्ट। सो दीज सिस्टम्स आर लेस इजी टू प्रिडिक्ट, इनको फोरकास्ट करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। मोस्ट बिजनेसेस, जो अभी हमने एग्जाम्पल लिए ऊपर देखें, यहाँ कह रहे हैं ऑल द बिजनेसेस सोशल इंफॉर्मेशन आर एग्जाम्पल ऑफ ओपन सिस्टम, और इसके अंदर भी जो मोस्ट ऑफ द बिजनेसेस हैं फ्रॉम ओपन सिस्टम दे आर प्रोबेबिलिस्टिक सिस्टम्स, ठीक है ना। प्रोबेबिलिटीज के ऊपर काम करते हैं, जैसे फॉर एग्जाम्पल आप सेल्स का फोरकास्ट बनाते हैं तो यू कैन प्रिडिक्ट द सेल्स इन द फ्यूचर बेस्ड ऑन द पास्ट इवेंट्स और पास्ट एविडेंस। तो अब जैसे ही बिजनेस कोई इवेंट आता है या एनवायरनमेंट चेंज होती है, फॉरन बिजनेस अपने आप को चेंज करने की कोशिश करता है। एज़ सून एज़ समथिंग हैपेंस इन द एनवायरनमेंट, बिजनेस विल ट्राई टू चेंज इटसेल्फ इमीडिएटली। बिजनेस फॉरन अपने आप को चेंज करने की कोशिश करेगा। बिजनेस सिस्टम्स आर प्रोबेबिलिस्टिक इन नेचर। देन वी हैव सेल्फ ऑर्गेनाइजिंग और साइबरनेटिक सिस्टम। ये वो सिस्टम्स हैं जिनको आप कतई कंप्यूटराइज नहीं कर सकते। ये वो सिस्टम्स हैं जो प्योरली ह्यूमन बिहेवियर्स पे बेस करते हैं, मोस्ट कॉम्प्लेक्स। जैसे इंसानी बिहेवियर है, ह्यूमन बिहेवियर आर हाईली कॉम्प्लेक्स। अब दो लोग लड़ रहे हैं, यू नेवर नो कि इनकी लड़ाई का आउटकम क्या होगा, या ये दोनों एक दूसरे को मारेंगे या सुलह कर लेंगे, ठीक है। और अगर उनमें से ही एक बंदा कल फिर देखा आपने कि वो फिर लड़ रहा है किसी के साथ, अगेन यू नेवर नो कि इनका आउटकम क्या होगा, क्योंकि कल वाली सिचुएशन आज वाली सिचुएशन से डिफरेंट है। सो दीज सिस्टम्स आर कॉन्टिन्यूअली चेंजिंग, दे अडेप्ट टू एनवायरमेंट वेरी क्विकली। ट्रेड यूनियन निगोसिएशंस की मिसाल ले लें, जब ट्रेड यूनियन निगोसिएशन हो रही होती है तो आपको नहीं पता होता कि इस निगोसिएशन का आउटकम क्या निकलेगा, हड़ताल चलती रहेगी। देखें जैसे अभी फॉर एग्जांपल ये लास्ट मंथ नवंबर के शुरू में जो ये एक अनार्की फैली थी, रिलीजियस अनार्की फैली थी, उसमें दैट वॉज अ साइबरनेटिक सिस्टम। यू नेवर नो व्हाट्स गोइंग टू हैपन नेक्स्ट, यू नेवर नो कि लोगों के रिलीजियस बिलीफ जो अफेक्ट हुए
लोग उसके ऊपर कैसे रिएक्ट करेंगे या क्या उसके ऊपर रिएक्शन देंगे. ठीक है, तो दिस इज हाउ द सिस्टम्स वर्क एंड दिस इज हाउ द सिस्टम्स ऑपरेट. तो ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं ये डील करती हैं विद दीज टाइप्स ऑफ सिस्टम्स इन जनरल वेयर देयर इज यू नो हैवी इंटरेक्शन फ्रॉम पीपल, जहाँ पे लोगों की इंटरेक्शन बहुत हैवी होती, जहाँ पे लोग बहुत ज़्यादा इंटरेक्ट करते हैं, वहाँ पे फिर साइबरनेटिक सिस्टम्स डेवलप हो जाते हैं. And these systems are least likely to be forecasted. These systems are least likely to be computerized. The most likely computerized systems are deterministic. Probabilistic systems को भी आप computerize कर सकते हैं, definitely कर सकते हैं. कैसे? जैसे Excel use करते हैं ना, उसमें आप regression analysis के through forecasting कर सकते हैं. तो softwares को हम use कर सकते हैं systems को computerize करने के लिए. ठीक है, अच्छा. इंफॉर्मेशन सिस्टम्स जो होते हैं विच आर वन ऑफ द कैटेगरी ऑफ ओपन सिस्टम्स, दे हैव सम कंट्रोल सिस्टम्स इनबिल्ट. कंट्रोल सिस्टम पे 10 नंबर का सवाल आ चुका है पेपर में. एक पार्ट था इसका जिसमें ओपन लूप कंट्रोल और क्लोज लूप कंट्रोल को डिफरेंशिएट करना था, और दूसरे पार्ट में एग्जामिनर ने एलिमेंट्स ऑफ कंट्रोल सिस्टम पे क्वेश्चन पुट किया था. तो इसके ऊपर क्वेश्चन पेपर में आ चुका है. ओपन लूप कंट्रोल सिस्टम्स क्या होते हैं, क्लोज लूप कंट्रोल सिस्टम्स क्या होते हैं, और इनके एलिमेंट्स क्या होते हैं, कंट्रोल सिस्टम के एलिमेंट्स क्या होते हैं. क्लोज लूप कंट्रोल सिस्टम जो है ये जस्ट लाइक अ थर्मोस्टैट होता है, ये थर्मोस्टैट की तरह काम करता है. प्री डिफाइंड वैल्यूज होती हैं, प्री डिटरमिंड कंट्रोल होता है, ह्यूमन इंटरवेंशन नहीं होती, सिस्टम खुद ब खुद ऑटोमेटिकली रिस्पॉन्सेज को चेक करके ऑटोमेटिकली रिएक्ट करता है. जैसे आपके एसी का थर्मोस्टैट है, जैसे आपके एसी का थर्मोस्टैट है, एसी के थर्मोस्टैट के अंदर क्या होता है, आपने फॉर एग्जांपल एसी का जो टेम्परेचर है थर्मोस्टैट पे वो 26 डिग्री पे सेट किया है. अब उसके अंदर एक क्लोज लूप कंट्रोल सिस्टम एग्जीक्यूट हो रहा है, उसके अंदर एक सेंसर लगा हुआ है जो उसका एक एलिमेंट है, सेंसर लगा हुआ है. वो सेंसर जो है वो कॉन्स्टेंटली एक वैल्यू मैयर कर रहा है एनवायरमेंट के टेम्परेचर की, और जैसे ही सेंसर सेंस करता है कि टेम्परेचर जो है वो 26 डिग्री से गिर गया है, तो कंपैरेटर जो है वो उस 26 नई वैल्यू को कंपेयर करता है स्टैंडर्ड के साथ. वो स्टैंडर्ड 26 डिग्री है जो आपने ऑलरेडी सेट किया हुआ है एसी के ऊपर, वो 26 डिग्री जो आपने एसी पे ऑलरेडी सेट किया हुआ है उसका स्टैंडर्ड है. और जैसे ही वो देखता है कि अच्छा टेम्परेचर 26 डिग्री से कम हो गया, उसी वक्त एसी का कंप्रेसर बंद हो जाएगा. ठीक है ना, एसी का जो कंप्रेसर उसी वक्त बंद हो जाएगा, और फिर वो दोबारा कंप्रेसर कब चलेगा, जब दोबारा टेम्परेचर 26 डिग्री से बढ़ जाएगा कमरे का. बिजनेस के अंदर इसकी एग्जांपल आपको मिलती है क्रेडिट कंट्रोल सिस्टम. क्रेडिट कंट्रोल सिस्टम के अंदर क्या होता है, फॉर एग्जांपल लाइक बैंक्स के अंदर क्रेडिट कंट्रोल डिपार्टमेंट्स होते हैं जो कि लोगों के जो लोन्स हैं उन्हें कंट्रोल करते हैं. सो देयर आर डिफरेंट क्रेडिट कंट्रोल डिपार्टमेंट्स ओवर देयर इन द बैंक्स. नाउ व्हाट हैपेंस, लेट्स से आई एम अ कस्टमर ऑफ अ बैंक. मैं बैंक में गया और मैंने कहा जी मुझे लोन चाहिए 10 लाख रुपए का. अब बैंक मुझसे कुछ इंफॉर्मेशन डिमांड करेगा, पूछेगा जी आपकी सैलरी कितनी है, आप पब्लिक सेक्टर में जॉब करते हैं प्राइवेट सेक्टर में जॉब करते हैं, आप कितने अरसे से जॉब कर रहे हैं, आपका टेन्योर कितना है, आपके ऊपर कोई और डेट तो नहीं है. डेट बर्डन कैलकुलेट करता है जिसे हम डीबी कहते हैं, डेट बर्डन, कि मैंने किसी और बैंक से तो नहीं लोन लिया हुआ, या मैंने किसी और बैंक का कोई क्रेडिट कार्ड तो नहीं मैं यूज़ कर रहा. तो वो सारी इंफॉर्मेशन बैंक ले लेगा मुझसे, और उस इंफॉर्मेशन को एक सॉफ्टवेयर में डालेगा, एक इंफॉर्मेशन सिस्टम में डालेगा. इट विल गिव द इंफॉर्मेशन टू एन इंफॉर्मेशन सिस्टम. वो इंफॉर्मेशन सिस्टम जो है वो फिर क्रेडिट कंट्रोल सिस्टम जो है वो मेरी इंफॉर्मेशन को प्रोसेस करके सारे फीडबैक लेके वो एक आउटपुट दे देगा जी कि हम अतीकुर रहमान को लेट सपोज 4 लाख का लोन दे सकते हैं, दो मैंने 10 लाख का लोन मांगा है. इसी तो क्लोज लूप कंट्रोल सिस्टम ऐसा सिस्टम है जहाँ पे सिस्टम की नेचर स्टेबल होती है, एक ही किस्म की इंफॉर्मेशन आनी होती है, सिस्टम बहुत ज्यादा चेंज नहीं होता, वहां पे हम क्लोज लूप कंट्रोल सिस्टम यूज करते हैं. वहां पे हम क्लोज लूप कंट्रोल सिस्टम जो है वो यूज करते हैं. इसके बरक्स एक होता है ओपन लूप कंट्रोल सिस्टम. ओपन लूप कंट्रोल सिस्टम के अंदर कंट्रोल्स जो है वो इनबिल्ट नहीं होता, बल्कि कंट्रोल सिस्टम के बाहर से आता है, लाइक द यूजर ऑफ द सिस्टम. द यूजर ऑफ द सिस्टम जो है वो खुद कंट्रोल करता है. फॉर एग्जाम्पल अब वो जो क्रेडिट कंट्रोल मैनेजर है, इवन दो उसने देखा कि कंप्यूटर ने तो कहा है कि जी 4 लाख की लिमिट का लोन दे सकते हैं, लेकिन ही इज मोर इंटरेस्टेड टू ब्रिंग बिजनेस टू द बैंक. सो वो अपने बिहाफ पे वो कस्टमर का लोन लेट्स से 5 लाख का या 6 लाख का अप्रूव कर देता है. दैट्स एन ओपन लूप कंट्रोल.
ओपन लूप कंट्रोल के अंदर इंटरेक्शन होती है यूजर्स की. यू सी, ओपन लूप कंट्रोल के अंदर पीपल दे इंटरेक्ट विद द सिस्टम. ठीक है, एक पूरी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन जो है ये ओपन लूप कंट्रोल पे काम करती है, क्लोज लूप नहीं होती. क्योंकि बहुत सारे डिसीजन आपको रियल टाइम लेने होते हैं, बहुत सारे फैसले आपको रियल टाइम में करने होते हैं. इसी तो क्लोज लूप कंट्रोल सिस्टम जो है ये स्टेबल सिस्टम में ऑपरेट करता है, और ओपन लूप कंट्रोल सिस्टम जो होते हैं दे वर्क प्रिसाइजली इन अ डायनामिक एनवायरनमेंट. ये एक पार्ट था 5 मार्क्स का. दूसरा पार्ट था ये वाला. अच्छा, ये कंफ्यूज ना कीजिएगा, एलिमेंट्स ऑफ कंट्रोल सिस्टम्स और एलिमेंट्स ऑफ सिस्टम्स ये अलग अलग हैं. ये देख रहे हैं, एलिमेंट्स ऑफ सिस्टम्स 6 हैं, एलिमेंट्स ऑफ कंट्रोल सिस्टम 5 हैं. डू नॉट कंफ्यूज बिटवीन देम. पेपर में स्टूडेंट्स कुछ ऐसी गलती भी कराए थे कि क्वेश्चन पूछा गया था एलिमेंट्स ऑफ कंट्रोल सिस्टम के ऊपर, और वो लिखा था एलिमेंट्स ऑफ सिस्टम, इनपुट प्रोसेस आउटपुट. तो ये इस तरह की मिस्टेक जो है वो बड़ी क्रिटिकल होती है. और खुदा ना खास्ता इस तरह की मिस्टेक की वजह से अगर आपका पेपर फेल हो जाए, जस्ट इमेजिन अ स्टूडेंट अटेम्प्टेड दीज 5 मार्क्स इन अ रॉन्ग वे. एलिमेंट्स ऑफ कंट्रोल सिस्टम का सवाल था, वो लिखा है एलिमेंट्स ऑफ सिस्टम, हालांकि उसे आते थे एलिमेंट्स ऑफ कंट्रोल सिस्टम. एंड जस्ट इमेजिन ही फेल द पेपर एट 46 फॉर इंस्टेंस. उस वो जो रिग्रेट होता है ना, वो बहुत मुश्किल से दूर होता है. मतलब यू न्यू कि मुझे सवाल आता था, यू न्यू कि मैं मतलब आई एक्चुअली हैव प्रिपेयर्ड दिस पर्टिकुलर टॉपिक, बट स्टिल अनफॉर्चुनेटली इट वॉज योर बैड लक कि आप उस वक्त नहीं उसे क्रैक कर सके. तो सवाल को पढ़ते हुए बहुत केयरफुल हो उतना जो आपको होना चाहिए. यू शुड बी वेरी केयरफुल व्हाइल यू आर रीडिंग अ क्वेश्चन. ऑलराइट, ओके, लेट्स टॉक अबाउट द एलिमेंट्स ऑफ अ कंट्रोल सिस्टम. कंट्रोल सिस्टम के 5 एलिमेंट्स हैं. पहला एलिमेंट तो वही है इनपुट प्रोसेस आउटपुट, जो भी हमने सिस्टम के कंपोनेंट्स देखे. कंट्रोल सिस्टम एक सेंसर होता है. सेंसर क्या करता है, आउटपुट को मेजर करता है सिस्टम की और एक नई वैल्यू डिटरमिन करता है. अच्छा, ये इन एलिमेंट्स को समझने के लिए अगर आप एसी का थर्मोस्टेट वाली एग्जांपल ध्यान में रख लें तो एग्जाम्पल बेहतर समझ आ जाएगा. अब एसी के थर्मोस्टेट में क्या होता है, एक सेंसर लगा हुआ. वो सेंसर जो है वो कॉन्स्टेंटली मेजर कर रहा है एनवायरमेंट के टेम्परेचर को, और एक नई वैल्यू बार बार जनरेट करके वो दे रहा है कंपैरेटर को. कंपैरेटर क्या करता है, वो जो नई वैल्यू सेंसर उसको दे रहा है, जो एनवायरमेंट का टेम्परेचर है, उसको वो स्टैंडर्ड वैल्यू से कंपेयर करता है. वो स्टैंडर्ड जो आपने खुद सेट किया है, द प्री डिटरमाइंड स्टैंडर्ड व्हिच यू हैव ऑलरेडी सेट इन द सिस्टम, वो 26 डिग्री सेंटीग्रेड जो आपने सेट किया हुआ है एसी के ऊपर, वो स्टैंडर्ड से कंपेयर करता है. और जैसे ही वो नोट करता है कि वो वैल्यू 26 डिग्री से कम हो गई है एनवायरमेंट की, तो इफेक्टर जो है वो फौरन फीडबैक जनरेट करता है. इफेक्टर फीडबैक देता है पॉजिटिव या नेगेटिव, बेसिकली यस और नो, कनेक्ट डिसकनेक्ट. जैसे जैसे ही टेम्परेचर 26 डिग्री से ड्रॉप होगा एनवायरमेंट का, फौरन कंप्रेसर एसी का डिसकनेक्ट हो जाता है ना, और खाली फैन चल पड़ता है. फिर जैसे ही वो रिकनेक्ट होता है तो फिर दोबारा कंप्रेसर ऑन हो जाता है, ठंडी हवा फिर आने लग जाती है. सो इफेक्टर का काम होता है फीडबैक देना सिस्टम के अंदर, यस नो, पॉजिटिव नेगेटिव, 0 1, कनेक्ट डिसकनेक्ट, ठीक है, डू दिस डू दैट, ये काम करता है इफेक्टर. सो ये एलिमेंट्स हैं कंट्रोल सिस्टम के, ये वो तमाम एलिमेंट्स हैं जिसकी बेस के ऊपर एक कंट्रोल सिस्टम इफेक्टिवली ऑपरेट होता है. किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर इंफॉर्मेशन जो है, इंफॉर्मेशन वो हर कॉर्नर पे पाई जाती है. बिजनेस डील्स विद इंफॉर्मेशन एट एवरी सिंगल पॉइंट इन टाइम. बिजनेस हर वक्त इंफॉर्मेशन हैंडलिंग कर रहा होता है, इंफॉर्मेशन डीलिंग कर रहा होता है. वो इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंटल भी होती है, वो इंफॉर्मेशन टॉप लेवल मैनेजमेंट की भी होती है, वो इंफॉर्मेशन लोअर लेवल वाले भी यूज करते हैं. इंफॉर्मेशन एक बिजनेस में हर वक्त यूज हो रही होती है. और इंफॉर्मेशन सिस्टम्स जो हैं ये एम्प्लॉइज को हर लेवल पे असिस्ट करते हैं. आगे जाके पढ़ेंगे, हमने पढ़ा था 3 लेवल्स होते हैं मेनली, टॉप लेवल मैनेजमेंट, मिडिल लेवल मैनेजमेंट एंड ऑपरेशनल फ्रंट लाइन मैनेजमेंट. तो देर आर सम इंफॉर्मेशन सिस्टम्स जो टॉप लेवल मैनेजमेंट के हैं, देर आर सम इंफॉर्मेशन सिस्टम्स जो मिडिल लेवल यूज करती है, देर आर सम इंफॉर्मेशन सिस्टम्स जो लोअर लेवल मैनेजमेंट यूज करती है. सो वी हैव डिफरेंट टाइप्स ऑफ इंफॉर्मेशन सिस्टम्स जो कि डिफरेंट टाइप्स ऑफ इंफॉर्मेशन यूज कर रहे होते हैं. ठीक है, तो टाइप ऑफ इंफॉर्मेशन डिपेंड्स अपॉन टाइप ऑफ इंफॉर्मेशन सिस्टम, जो भी हम आगे पढ़ेंगे. ये देखें, फॉर एग्जाम्पल टीपीएस जो है ये एक लोअर लेवल इंफॉर्मेशन सिस्टम है. डीएसएस, एमआईएस, ये जो दो सिस्टम हैं ये मिडिल लेवल इंफॉर्मेशन सिस्टम. ईआईएस और एक्सपर्ट सिस्टम जो है ये टॉप मैनेजमेंट के सिस्टम है, दे आर यूज बाय द सीनियर मैनेजमेंट. सो जिस लेवल पे इंफॉर्मेशन सिस्टम यूज हो रहा होता है उसी लेवल की इंफॉर्मेशन रिक्वायर्ड होती है. इंफॉर्मेशन के भी 3 लेवल्स होते हैं. ये सवाल भी आ चुका है पेपर में 6 नंबर का.
levels of information and examples of each level of information. Information के levels कौन कौन से होते हैं और हर level की फिर examiner ने example भी मांगी थी. तो हमारे पास information strategic होती है, tactical होती है, operational होती है. We have three types of information. हमारे पास information की जो types हैं वो तीन होती हैं. Strategic information वो information है जो कि top level management use करती है long term decisions के लिए. This information is used by the top level management for long term decision making process जो normally 3 से 5 साल के अरसे पे होते हैं. For example जैसे एक company ने pestle analysis perform किया है और उस पेस्टल एनालिसिस को परफॉर्म करके नाउ दे आर डिटरमिनिंग उन्होंने अगले 5 साल में कौन कौन से नए प्रोडक्ट्स लॉन्च करने. नाउ दैट इज गोइंग टू बी स्ट्रेटेजिक इंफॉर्मेशन. दैट इज गोइंग टू बी स्ट्रेटेजिक इंफॉर्मेशन. ठीक. इसी तरह एक कंपनी की इंफॉर्मेशन अबाउट देयर कंपेटिटर्स, इंफॉर्मेशन अबाउट द मार्केट, दैट इज स्ट्रेटेजिक इंफॉर्मेशन. ये सारी इंफॉर्मेशन जो है स्ट्रेटेजिक है. ठीक है. This information is useful for the senior management for establishing overall strategy of the business. This information is both internal and external. Internal sources से भी आती है, external sources से भी आती है. Strategic information internal sources से भी आती है, external sources से भी आती है. Examples क्या हैं इनकी? Information about your competitors, information about the market, information about your environment. ये सारी information आपकी strategic है. Tactical information जो होती है ये assist करती है मीडियम मिडल मैनेजमेंट को. जैसे जो आपके बिजनेस फंक्शंस होते हैं, जैसे आपके जो वेरियस फंक्शंस होते हैं उसके अंदर आप टैक्टिकल इंफॉर्मेशन यूज करते हैं. फॉर एग्जांपल आपका परचेज डिपार्टमेंट है जो कि एक पर्टिकुलर ऑर्डर प्लेस करने जा रहा है, सो दे विल डिसाइड के वेदर और नॉट टू पुट अ फी ऑन द ऑर्डर. कि वो कोई फी आपने तो नहीं उसके ऊपर जो है वो लागू करनी जिसकी बेस पे लोग अप्लाई करेंगे उस ऑर्डर के ऊपर. या फॉर एग्जांपल सेल्स डिपार्टमेंट है आपका, सेल्स डिपार्टमेंट डिसाइड करता है कि क्या हमें कस्टमर को डिस्काउंट देना चाहिए ताकि हम एक्सेसिव इन्वेंट्री जो है उससे छुटकारा हासिल कर लें. या आपका प्रोक्योरमेंट डिपार्टमेंट है, प्रोक्योरमेंट डिपार्टमेंट डिसाइड करता है वेदर टू स्विच टू अ न्यू सप्लायर. ये सारी इंफॉर्मेशन टेक्टिकल है. आप गौर फरमाएं ये सारी इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंटल लेवल पे इस्तेमाल हो रही है. ये इंफॉर्मेशन यूज कर रहा है परचेज डिपार्टमेंट, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट फॉर एग्जांपल. ये इंफॉर्मेशन यूज कर रहा है सेल्स डिपार्टमेंट. ये इंफॉर्मेशन यूज कर रहा है आपका प्रोक्योरमेंट डिपार्टमेंट. एंड देन वी हैव ऑपरेशनल इंफॉर्मेशन. ये इंफॉर्मेशन डे टू डे एक्टिविटीज की होती है, रोजमर्रा की इंफॉर्मेशन. दिस इंफॉर्मेशन इज यूज्ड टू हैंडल डे टू डे एक्टिविटीज ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन. जो आपकी रोजमर्रा की एक्टिविटीज हैं उनको हम ऑपरेशनल इंफॉर्मेशन से हैंडल करते हैं. फॉर एग्जांपल डेली सेल्स रिपोर्ट जनरेट हो रही है, डेली प्रोडक्शन रिपोर्ट्स, देखिए डेली का वर्ड आ रहा है ना, लेटेस्ट इन्वेंट्री लेवल, ये भी डेली बेसिस पे आप अपडेट करते हैं. फिर कस्टमर कंप्लेंट्स कितनी आ रही हैं, डिटेल्स क्या हैं, कितनी आ चुकी हैं, कितनी मजीद आ रही हैं, उन तमाम को हैंडल करना. तो ये है आपकी. और नॉर्मली टीपीएस आपको अलाउ करता है कि वो आप इस लेवल की इंफॉर्मेशन को टैकल करें. आगे जाके पढ़ेंगे टीपीएस इज ट्रांजेक्शन प्रोसेसिंग सिस्टम. TPS deals with operational information. Information systems, regardless of the fact that information is marzi level pe hai, strategic level pe hai, tactical level pe hai, ya operational level pe hai, regardless of the fact that whatever the level of the information is, it is important to know what are the uses of information systems. Information systems business mein kahan kahan istemal hote hain. Regardless of the level ki wo information system kis level ki information use kar raha hai. इम्पॉर्टेंट है ये जानना कि इंफॉर्मेशन सिस्टम्स जो है वो बिजनेस में कहाँ कहाँ यूज होते हैं. तो देयर आर 5 मेन रोल्स ऑफ इंफॉर्मेशन सिस्टम टू बी यूज इन द बिजनेस. पांच रोल्स हैं या पांच यूजेस हैं फॉर एग्जांपल इंफॉर्मेशन सिस्टम्स जो हैं वो हम इस्तेमाल करते हैं प्लानिंग के अंदर. इंफॉर्मेशन सिस्टम से आप रिसोर्स मैनेजमेंट करते हैं, अप्रोप्रिएट रिसोर्स एलोकेशन कर सकते हैं, टाइम स्केल्स मैनेजमेंट कर सकते हैं, फोरकास्टिंग कर सकते हैं. सारी प्लानिंग में आप यूज़ करते हैं इंफॉर्मेशन सिस्टम्स.
यूज इंफॉर्मेशन सिस्टम इन कंट्रोलिंग, हम इंफॉर्मेशन सिस्टम्स को यूज़ करते हैं कंट्रोलिंग के अंदर, कैसे जो हमने प्रोसेसेस इंप्लीमेंट किए हैं क्या वो प्लान्ड प्लान के मुताबिक इंप्लीमेंट हुए, तो वी हैव टू इंश्योर दैट द प्रोसेसेस आर इंप्लीमेंटेड एज प्लान्ड। तो कंट्रोलिंग में आपको इंफॉर्मेशन सिस्टम्स हेल्प करते हैं, इंफॉर्मेशन सिस्टम्स आपको हेल्प करते हैं ट्रांजेक्शन्स को रिकॉर्ड करने में, जो अभी हमने ऑपरेशनल लेवल इंफॉर्मेशन सिस्टम्स की बात की है, अभी जो हमने ऑपरेशनल लेवल इंफॉर्मेशन सिस्टम्स की बात की है वहाँ पर हम ट्रांजेक्शन्स की बात करते हैं। इंफॉर्मेशन सिस्टम्स अलाउ यू टू रिकॉर्ड ट्रांजेक्शन्स, आप ट्रांजेक्शन्स को रिकॉर्ड करते हैं, कैसे सेल्स परचेज की ट्रांजेक्शन्स हैं, आपके कस्टमर कंप्लेंट्स हैं, क्वालिटी कंट्रोल्स हैं, कैश मूवमेंट्स हैं। ये TPS जो है हमारा, दिस इज अ वेरी पावरफुल सिस्टम, ये TPS जो है दैट्स अ वेरी पावरफुल सिस्टम। जब आप जाते हैं किसी भी बिजनेस के अंदर, उसके अंदर आप जब ये जैसे आप हाइपर स्टार या अल्फादे गए हैं, तो जैसे आपने कुछ परचेज किया तो वो फ़ौरन उसको क्या करते हैं, बार कोड से स्कैन करते हैं, तो वो फॉरन जो इन्फॉर्मेशन जनरेट हो रही है वो सारी की सारी TPS में जा रही है, और TPS उस इन्फॉर्मेशन को यूज़ करता है आगे फर्दर आपकी डिसीजन मेकिंग के अंदर। तो रिकॉर्डिंग ट्रांजेक्शन में फिर इन्फॉर्मेशन सिस्टम हम यूज़ करते हैं परफॉर्मेंस मेजरमेंट के अंदर, इन्फॉर्मेशन सिस्टम्स हम यूज़ करते हैं टू मेजर परफॉर्मेंस, मीन्स एक्चुअल वर्सेस बजटेड को, इसका मतलब है आप वेरियंस एनालिसिस करते हैं। इन्फॉर्मेशन सिस्टम्स अलाउ यू टू एनालाइज द वेरियंसेस कि आपने क्या प्लान किया था और एक्चुअली क्या अचीव हो रहा है, तो वेरियंस एनालिसिस कर रहे थे आप। और सबसे इम्पॉर्टेंट रोल इन्फॉर्मेशन सिस्टम्स का होता है डिसीजन मेकिंग, द मोस्ट इम्पॉर्टेंट रोल ऑफ इन्फॉर्मेशन सिस्टम इज व्हेन यू हैव टू मेक सम डिसीजंस। इन्फॉर्मेशन सिस्टम हेल्प मैनेजर्स टू मेक ऑल काइंड ऑफ डिसीजंस, टॉप लेवल से लेकर लोअर लेवल तक सारे डिसीजंस में इन्फॉर्मेशन सिस्टम्स आप यूज़ करते हैं। फॉर एग्जाम्पल मेक वर्सेज बाय डिसीजन, whether to purchase a component internally or whether to produce internally or whether to buy it, whether to switch a supplier, whether to replace some assets for example, jitne bhi aapke business ke decisions hain wo sare ke sare aapke information systems ke andar jo hai wo istemal hote hain, theek hai? To decision making ke andar information systems ke andar decision making is the key to it। अभी जो हम आगे 10 डिफरेंट टाइप्स ऑफ इन्फॉर्मेशन सिस्टम्स को पढ़ेंगे, यू विल सी कि उसमें हम सिर्फ डिसीजन मेकिंग की बात ही करेंगे, कि वो सारे के सारे इन्फॉर्मेशन सिस्टम डिसीजन मेकिंग को सपोर्ट करते हैं, ठीक है? सो आज की डिस्कशन में हमने मेनली इन ITIS को डिफरेंशिएट किया है, नंबर वन। देन वी हैव जम्प्ड ऑन द हायरार्की ऑफ सिस्टम्स, हमने सिस्टम्स की हायरार्की पढ़ी है, सिस्टम्स क्या होते हैं, बिजनेस सिस्टम्स, इंफॉर्मेशन सिस्टम्स, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, इसी हमने हायरार्की पढ़ी पूरी बिजनेस की। देन वी टॉक्ड अबाउट एलिमेंट्स ऑफ सिस्टम, सिस्टम के एलिमेंट्स कौन से होते हैं, किस तरह ऑपरेट करते हैं। फिर हमने बात की टाइप्स ऑफ सिस्टम की, ओपन सिस्टम्स होते हैं, क्लोज सिस्टम्स होते हैं, सेमी क्लोज सिस्टम्स होते हैं, खैर सेमी क्लोज हमने पढ़े नहीं है, हमने सिर्फ ओपन और क्लोज ही डिस्कस किए हैं। फिर ओपन सिस्टम जो हैं वो वेरिंग लेवल ऑफ अडेप्टबिलिटी शो करते हैं, हर ओपन सिस्टम एक डिफरेंट अडेप्टबिलिटी के थ्रू अडेप्ट होता है। तो इसमें हमने फिर डिटर्मिनिस्टिक सिस्टम्स की बात की, प्रोबेबिलिस्टिक सिस्टम्स की बात की, हमने सेल्फ ऑर्गेनाइजिंग या साइबरनेटिक सिस्टम्स की बात की। देन वी टॉक्ड अबाउट इन्फॉर्मेशन सिस्टम्स के अंदर कंट्रोल सिस्टम्स भी रिक्वायर्ड होते हैं, क्लोज लूप कंट्रोल सिस्टम्स होते हैं, ओपन लूप कंट्रोल सिस्टम्स होते हैं। क्लोज लूप कंट्रोल सिस्टम्स जस्ट वर्क लाइक अ थर्मोस्टैट ऑफ एन एयर कंडीशनर और एन हीटिंग सिस्टम और अ हीटिंग सिस्टम, प्री डिफाइंड वैल्यूज होती हैं, प्री डिटर्मिंड इसके अंदर मेजर्स होते हैं, पैरामीटर्स होते हैं, और वो खुद ब खुद सिस्टम रिस्पॉन्सेज को चेक करके रिस्पॉन्सेज को जनरेट करता है। इसके बरक्स ओपन लूप कंट्रोल सिस्टम में ह्यूमन इंटरवेंशन ज़्यादा होती है, जो लोग हैं वो खुद इंटरवीन करते हैं सिस्टम के अंदर और इंटरवीन करके सिस्टम के जो भी डिसीजंस हैं उनको चेंज कर सकते हैं। फिर हमने कंट्रोल सिस्टम के एलिमेंट्स देखे, एंड देन वी डिस्कस्ड इंफॉर्मेशन की तीन टाइप्स क्या होती हैं, स्ट्रेटेजिक, टैक्टिकल एंड ऑपरेशनल, एंड वी टॉक्ड अबाउट द रोल ऑफ इंफॉर्मेशन सिस्टम्स बिजनेस के अंदर, इंफॉर्मेशन सिस्टम्स का रोल क्या होता है, व्हाट आर द रोल्स ऑफ इंफॉर्मेशन सिस्टम, जिसमें हमने एक बात की प्लानिंग की, कंट्रोलिंग की, ट्रांजेक्शन रिकॉर्डिंग की, परफॉर्मेंस मेजरमेंट की और डिसीजन मेकिंग की। कल हम इंशाल्लाह इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग पढ़ेंगे। इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग तीन किस्म की होती है, बैच, ऑनलाइन एंड रियल टाइम। सो देयर आर थ्री डिफरेंट प्रोसेसिंग ऑफ इंफॉर्मेशन, और इसके बाद हम इंशाल्लाह फिर कल जंप करेंगे IT बेस्ड इंफॉर्मेशन सिस्टम्स के ऊपर, विल टॉक अबाउट IT बेस्ड इंफॉर्मेशन सिस्टम्स, ठीक है? इंफॉर्मेशन सिस्टम, यानी इंफॉर्मेशन, ये 10 हैं टोटल, दे आर 10 इन नंबर,
और इसके अंदर एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से एक इंफॉर्मेशन सिस्टम तो लाजमी आता है पेपर में, एक इंफॉर्मेशन सिस्टम जो है वो तो पेपर में लाजमी आता है, इसके ऊपर हम लोग बात करेंगे। होपफुली इस चैप्टर को हम इस वीकेंड तक कंक्लूड करेंगे, थर्सडे को, नोट कर लीजिए, थर्सडे को इस चैप्टर के पहले हाफ का टेस्ट होगा। मिड टर्म में तो सिर्फ इसको इंक्लूड किया था, इसका एक पोर्शन, ताकि आपकी थोड़ी सी प्रैक्टिस हो जाए। पेज नंबर टू और शुरू से, स्टार्ट से लेकर पेज नंबर 245 तक, स्टार्ट से लेकर पेज नंबर 245 तक इस चैप्टर का टेस्ट होगा, फ्रॉम द बिगिनिंग अप टिल पेज नंबर 245 इस चैप्टर का टेस्ट होगा इंशाल्लाह थर्सडे को, ठीक है? सो यू शुड बी प्रिपेयर्ड फॉर दैट इंशाल्लाह। और उसके बाद फिर इसका जो सेकंड टेस्ट होगा वो हम नेक्स्ट वीक में करेंगे, और वो आईटी बेस्ड इंफॉर्मेशन सिस्टम्स का होगा। ये टोटल 10 हैं, टोटल दे आर 10 इन नंबर। पेपर में इसमें से कौन कौन सा आ चुका है? पेपर में MIS, DSS आ चुका है, EIS आ चुका है, एक्सपर्ट सिस्टम आ चुका है, FRS नहीं आया, ऑर्डर प्रोसेसिंग आ चुका है, पर्सनल आ चुका है, इंटीग्रेटेड आ चुका है, ठीक है? और इसके अंदर MIS भी आ चुका है। TPS पे अभी तक सवाल नहीं आया, आई गेस हमारे TPS आ चुका है, MIS नहीं आया, वो हम चेक कर लेंगे। एनी वे FRS नहीं आया अभी तक, FRS पे क्वेश्चन आना बाकी है, ERB नहीं आया अभी तक। आई हैव नो आइडिया यार, ये आपकी मैनेजमेंट ने सेट किया, मैंने बेटा नहीं किया सेट, ठीक है? ये पासवर्ड जो है ये आपकी मैनेजमेंट ने सेट किया, आई हैव नो आइडिया कि उन्होंने क्यों सेट किया। तो बेटा ये चैप्टर इस वीकेंड पे करेंगे इंशाल्लाह, मैं आपको बता देता हूँ। टाइमलाइन लेने इस चैप्टर की मेरे से, इस चैप्टर की टाइमलाइन ये है कि कल हम डेटा प्रोसेसिंग को डिस्कस करेंगे, टुमारो वी विल टॉक अबाउट डेटा प्रोसेसिंग इंशाल्लाह, एंड टुमारो वी विल डिस्कस द फर्स्ट थ्री आईटी सिस्टम। कल हम पहले तीन सिस्टम को डिस्कस करेंगे, TPS, MIS और DSS। वेंसडे को हम इंशाल्लाह अगले तीन सिस्टम्स को डिस्कस करेंगे, ठीक है? थर्सडे को हम अगले चार सिस्टम्स को डिस्कस करेंगे, और साथ ही हम फ्राइडे को फिर हम इस चैप्टर का रीकैप करके इसके पास पेपर क्वेश्चंस को रिव्यू करेंगे। तो फ्राइडे को हम इस चैप्टर को कंक्लूड कर रहे हैं, होपफुली वी विल बी कंक्लूडिंग दिस चैप्टर ऑन फ्राइडे इंशाल्लाह, ठीक है? ओके ग्रेट, चलें कल इंशाल्लाह कंटिन्यू करते हैं यहीं से। इन द मीन टाइम कोई क्वेश्चन हो, कोई इशू हो, तो व्हाट्सएप पे मुझसे आप डिस्कस कर लीजिएगा प्लीज। थैंक यू बेटा, अल्लाह हाफिज़।